तू छोड़ो, इधर देखो, इधर इधर देखो, एक मिनट देखो। इतना तो तुम्हारे पैरों में फर्क आ गया। इधर देखो, पैंट भी देख लो आगे पीछे, दिख रही पैंट आगे पीछे। अब कूलो यहाँ से खराब है तुम्हारे, देखो ये एवियन, ये रे, ठीक है। ये दोनों दोनों एवियन, ठीक है। ये समझ रहे हैं आप? हाँ। कब से खराब है ये? 2 साल से। 2 साल। कमर में दर्द कब से है? कमर 10 साल भर से। हैं? साल भर से। और ये पहले पैरों में आया तुम्हारे? पहले यहाँ से शुरू हुआ है। बीमारी कमर से ही है। इधर उठो, चल के दिखाओ कैसे चल पा रहे हो। चलो, ऐसे चलते हो लंगड़ा के? हाँ, ऐसे चलते। हाँ, आ जा। क्या कोई ऑपरेशन वगैरह बोला तो ना? नहीं, डॉक्टर ऑपरेशन नहीं बोला। डॉक्टर के पास गए थे, बोला बैठने की नहीं खा निहुरना नहीं चाहिए, बैठना नहीं है, कोई वजन सामान नहीं उठाना है, कोई एक्सरसाइज नहीं बताई तुम्हें? एक्सरसाइज नहीं बताया। ठीक है, आप वजन भी उठाएंगे, आप दौड़ेंगे भी, भागेंगे भी, कूदेंगे भी। यहाँ तो दर्द नहीं आया है? यहाँ पर दर्द ये भी है, है। कभी कभी आता और है। ये सब ये आता है, ये तो हमेशा रहता है। हाँ, स्पॉन्डिलाइटिस एवियन स्पॉन्डिलाइटिस दोनों तुम, ठीक है। और सांस लेने में, खांसने में, सीखने में दर्द नहीं आया? नहीं, यहाँ पर दर्द होता है। आता है छींकने में, खांसने में, सांस लेने में। ये थोड़ा सा सरसों का तेल लगा के ये मास्क करा लो। चल, आराम लगा है? आराम है। बॉडी हल्की हुई है? बॉडी थोड़ा यहाँ पर अभी दर्द कर रहा है। यहाँ तो दर्द है, यहाँ नहीं करा अभी। ये बोर्ड पैरों में हल्का आया है? पैरों में हल्का है तो ठीक लगा है? हाँ, ठीक हो जाओगे। एवियन तो तुम ही बढ़ा के लाए, मैं थोड़ी करके लाया।